फ्रेंड, माय नेम इज़ जैद राकेश, नाउ वाचिंग अ ZR हैकर। आज की वीडियो में हम लेके आए हाउ टू मेक अ मिनी इलेक्ट्रॉनिक वेल्डिंग मशीन, जो कि आप इजीली आपके घर में बना सकते हो। हमें ज़रूरत पड़ेगी कुछ चीज़ों की, तो हमें बनाने के लिए लगेगी एक 12 वोल्ट की बैटरी हमें बाइक की लेना चाहिए, क्योंकि मेरे पास एक्टिवा थी, तो मैं इसकी एक्टिवा की बैटरी ले रहा हूँ। मुझे ज़रूरत थी 6 एम्पियर बैटरी की, क्योंकि उसमें 12 वोल्ट रहता है और जो एम्पियर रहता है वो आपका 6 पॉइंट समथिंग रहता है एम्पियर। पर मेरी जो एक्टिवा की बैटरी है उसका एम्पियर है 3.2 एम्पियर, पर चल जाएगा, इजी है, उसमें मेरे को कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो हमें करना ये है कि इन दोनों वायरों में जो प्लस और माइनस रहता है, उन दोनों में एक वायर लगेगी, उसमें एक क्लिप लगा दूंगा मैं ऐसे। ये जो क्लिप दिख रहा है आपको, ये एक लगाना है। और ये जो है, ये एक है ना पेंसिल है, जो लीड होती पेंसिल की, वो लीड है। ये एक आपको इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी एक पेंसिल के सेल की, जो आपके रिमोट कंट्रोल में या फिर आपकी जो खिलौने में लगती है या आपकी घड़ी में सेल लगता है, वही एक आपको 1.5 वोल्टेज का एक आपको बैटरी लेना है, या आपका यूज़ वाला, उसको कट करके इससे निकालना है। अब करना ये है कि हमें ना एक क्लिप इसमें लगा देना है, इसको अटैच कर देना है, और दूसरा क्लिप हमारे जो पतरा या जो भी हमारे को जिसमें वेल्डिंग करना है उसमें अटैच कर देना है। अब होगा ये कि अगर दोनों प्लस माइनस दोनों को मिलता है, तो ये जो है ना, ये जो लीड है, इसमें जब करंट आता है दोनों में पॉजिटिव और नेगेटिव का, तो उसमें ये इसकी 1000 डिग्री तक इसकी सेल्सियस हो जाती है। अब जब ये हम इसके कोई भी पॉइंट को देंगे तो वो इतना मेल्ट कर देगा इतना हीट से, तो वो मेल्ट होने से वेल्डिंग हो जाएगी। अगर दो पत्रों में अगर हम बीच में कर देंगे तो वेल्डिंग हो जाएगी। तो देखते हैं हमारी और कैसे ये वर्क करता है, मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ, तो वीडियो पे बने रहिए।
गाइस वीडियो कैसी लगी ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। इस चैनल दैट आर हैकर को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।